प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर से संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत के परमानेंट सीट की मांग उठाई है। यूएन असेंबली को संबोधित करते हुए पीएम मोदी ने पूरी दुनिया को पहले तो भारत के योगदान की याद दिलाई और फिर यह सवाल पूछा कि भारत को आखिर कब तक फैसले लेने वाले ग्रुप से अलग रखा जाएगा। सदी बदल जाए और हम न बदले तो बदलाव लाने की ताकत भी कमजोर हो जाती है। ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का शंखनाद है यूनाइटेड नेशन में। संयुक्त राष्ट्र में अपने योगदान को देखते हुए संयुक्त राष्ट्र में अपनी व्यापक भूमिका भी देख रहा है। दुनिया की सबसे बड़ी संस्था में पीएम मोदी ने ठोकी ताल। जिस देश में हो रहे परिवर्तनों का प्रभाव दुनिया के बहुत बड़े हिस्से पर पड़ता है, उस देश को आखिर कब तक इंतजार करना पड़ेगा। संयुक्त राष्ट्र संघ के 75वें जनरल असेंबली में जब पीएम मोदी बोल रहे थे तो चीन पाकिस्तान के साथ पूरी दुनिया उन्हें गौर से सुन रही थी। पीएम मोदी हर उस मुद्दे पर बोले जो देश और दुनिया से जुड़ा था। पीएम ने इशारों इशारों में चीन और पाकिस्तान को मैसेज भी दिया, साथ ही दुनिया को यह संदेश भी दिया कि संयुक्त राष्ट्र संघ में अपनी बड़ी और खास भूमिका के लिए हिंदुस्तान तैयार है। फिलहाल वक्त यहां पर एक ब्रेक का है। ब्रेक के बाद देखिए आखिर क्यों टूट गया बीजेपी और अकाली दल का सालों पुराना याराना।